दुनिया में अगर सबसे तेज कोई काम करता है ना, वो है इनो। 5 सेकंड में काम शुरू। लेकिन अब उससे भी जल्दी काम करने वाले आ गए हैं, अब वो है ये। सुनो, ये मेरा नया बॉयफ्रेंड है। कैसे हो तुम? मैं ठीक हूँ। ये बताओ तुम्हारी माँ कैसी है? माँ? हाँ, जिसकी तुम कसमें खाया करती थी। कसम खाया करती थी? कसम खाने से आजकल कोई ना मरता है। मगर क्यों? अगर कसम खाने से कोई मरता ना, तो सबसे पहले भगवान ही मरता, क्योंकि सबसे ज्यादा कसम ना उस भगवान की खाई जाती हैं। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। अरे सर क्या बात